तुम्हारे लिए एक चैलेंज है, इस बर्ड को बिना हंसे सिर्फ 5 मिनट तक देख के दिखाओ। मुझे पता है तुम्हारा हंसी नहीं रुकेगी, क्योंकि भाई ये है ही ऐसा। तो देखो भाई लोग, इस बर्ड का नाम है सोविल और ये भाई साहब दुनिया का सबसे सीरियस दिखने वाला बर्ड है। और इसका फेस देख के लगता है जैसे इसका गर्लफ्रेंड इसका सारे पैसे का शॉपिंग करके उड़ के चली गई हो, और उसी दर्द में ये भाई साहब का मुंह ऐसे उतर गया है। जबकि सच ये है, ये बर्ड बस नेचुरली ऐसे ऑकवर्ड दिखता है। ये बर्ड इतना शांत है कि 10-15 मिनट तक तो ये एक जगह पे बिना हिल डुल के ही रह जाता है भाई।